अस्सलाम वालेकुम। आज की मेडिसिन है BM100 जो कि नाक के बढ़े हुए गदूदों के लिए, प्लस उसके अलावा नाक की हड्डी की सोजिश की अलामात को बेहतर करने के लिए, नाक के नॉस्ट्रल्स में रुकावट जिसकी वजह से हड्डी का फूल जाना, नाक से पानी बहना, नाक के गदूदों की सोजिश, छींकें आना और स्मेल बिल्कुल महसूस ना होना और जायके में कमी आ जाना, हलक में रेशा वगैरह गिरना, नाक के गदूदों की बढ़ने की कोई वाज़ेह अलामात या वजूहात ना हो तो उसके बायस एलर्जी बन जाती है जिसकी वजह से सांस की इन्फेक्शन पैदा हो सकती है। ये गदूद अंगूर की तरह फैल जाते हैं जिसकी वजह से इकट्ठे होकर नाक के रास्ते को बंद कर देते हैं। ऐसे मरीज़ों में अमूमन सर दर्द, छींकें, माथे पर दबाव, कभी कभार नाक से खून आने की कैफियत पैदा हो सकती है। उसके लिए बहुत ही अच्छी, बहुत ही इफ़ेक्टिव प्रोडक्ट्स है। 15-15 ड्रॉप्स नीम गर्म पानी में मिला के दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं।